आज हम जानेंगे 3 ऐसे अमेजिंग फैक्ट जो आपको पता नहीं होंगे। एक ऐसा जानवर जिसका आधार कार्ड बनाया जा सकता है, और एक ऐसा प्राणी जिसकी जुबान उसके शरीर से 2 गुना लंबी हो जाती है। एक ऐसा जानवर जिसके दूध का पनीर 80,000 प्रति किलोग्राम बिकता है। नंबर 1, कोआला नाम के एक ऐसा जानवर जिसका आधार कार्ड बनाया जा सकता है और इसके फिंगरप्रिंट भी इंसान के जैसे होते हैं। नंबर 2, गिरगिट एक ऐसा प्राणी है जिसकी जुबान उसके शरीर से 2 गुना लंबी हो जाती है। नंबर 3, गद्दी का दूध का पनीर 80,000 प्रति किलोग्राम बिकता है। ऐसा क्या है जिसे डूबता कोई बचाने नहीं आता? इसका जवाब कमेंट बॉक्स में दे।